नमस्कार दोस्तों, हिंदू टेक चैनल में आपका फिर से स्वागत है एक नई वीडियो में। दोस्तों आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे आपका जो भी मोबाइल का स्पीकर है वो फटा हुआ आवाज़ आता है या फिर आवाज़ बहुत ही स्लो आता है, तो इस प्रॉब्लम को किस तरह से सॉल्व कर सकते हो जो कि आज से हमारा जो भी आवाज़ रहेगा वो फटा हुआ नहीं आएगा। तो दोस्तों इस सेटिंग को किस तरह से कर सकते हो, तो दोस्तों क्या करना है, सबसे पहले ऐसे आपको अपनी मोबाइल की सेटिंग को ऑन कर लेना है। सेटिंग को ऑन करने के बाद दोस्तों ऐसे आपके सामने मैं इधर पहले आपको बताना चाहता हूँ कि अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सबसे पहले हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और साइड में बेल आइकन पर प्रेस करके ऑल पर सेट कर दीजिए ताकि आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले देखने को मिल जाएगी। तो दोस्तों देख सकते हो यहाँ से हमारा जो भी इधर नीचे की तरफ स्क्रॉल करना है और यहाँ से आपके सामने एक शो करेगा यहाँ पर अपना साउंड का। तो दोस्तों कुछ इस तरह से मैं नीचे की तरफ क्लिक करूँगा और यहाँ पर साउंड एंड वाइब्रेशन का ऑप्शन शो कर रहा है, तो इस पर क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद दोस्तों आप जैसे ही देखेंगे तो यहाँ से अपना जो भी ये यहाँ पर अपना जो भी आवाज़ कम है तो इसे आपको फुल कर लेना है कुछ। तो दोस्तों कुछ इस तरह से ऐसे फुल करने के बाद दोस्तों क्या कर रहता है, किसी की कभी कभी अपना जो भी आवाज़ फटा हुआ आता है या फिर क्योंकि वो ये कारण हमारे जो मोबाइल में कोई भी कचरा वगैरह डस्ट वगैरह स्पीकर में चला जाता है उसके कारण भी ये प्रॉब्लम होने लगता है जिससे हमारा जो भी आवाज़ है वो क्लियर नहीं आता। तो दोस्तों इसे आपको किस तरह से ऐसे आप अपने मोबाइल में कर सकते हो, जो कि यहाँ पर साउंड इफेक्ट का ऑप्शन है। तो साउंड इफेक्ट का भी इधर आपके सामने देखने को मिल जाएगा, जो कि इस वाला ऑप्शन पे आप क्लिक करोगे तो यहाँ से आपके जो भी साउंड वगैरह इफेक्ट रहेंगे वो यहाँ पर देख सकते हो। यहाँ से आपको पहले हेडफोन डालना पड़ेगा, उसके बाद ही इधर साउंड इफेक्ट का आपको मालूम पड़ेगा। उसके बाद दोस्तों क्या करना है, इस वाला ऑप्शन पे क्लिक करके यहाँ पर कंट्रोल वॉल्यूम लेवल पे ही रखना है। तो यहाँ पर आप म्यूजिक सुनो तो म्यूजिक पे रख सकते हो या फिर अपने कंट्रोल वॉल्यूम पे रखना है। उसके बाद दोस्तों क्या करना है, यहाँ से बैक आ जाना है। बैक आने के बाद दोस्तों क्या करना है, यहाँ से हम जैसे ही बैक आएंगे यहाँ पर एक और ऑप्शन है एडिशनल सेटिंग का, तो उस वाला ऑप्शन पे क्लिक करोगे तो यहाँ से भी अपना जो भी साउंड का कभी कभी यहाँ पर अपनी स्क्रीन साउंड या फिर कोई सा भी डिलीट वगैरह साउंड करते हो तो वो भी साउंड नहीं आता, तो ऐसे ये भी सेटिंग कर सकते हो। उतना करने के बाद दोस्तों ऐसे आपको क्या करना है, बैक आ जाना है। बैक आने के बाद दोस्तों आप जैसे ही अपने साउंड वाइब्रेशन वाला ऑप्शन वो वापस क्लिक करना और इधर से अपना जो भी आवाज़ रहता है, कभी कभी क्या रहता है अपना जो भी आवाज़ बढ़ाते हो तो ऑटोमेटिकली कम भी हो जाता है या फिर उसके कारण भी ऐसे अपना जो भी आवाज़ है वो कम आता है या फिर आप स्पीकर फटाफटा आवाज़ आता है, क्योंकि ऐसे हमारा जो भी इस सेटिंग से अंदर भी प्रॉब्लम हो सकता है। उसके कारण दोस्तों ऐसे आपको क्या करना है, सीधा आपको इधर बैक आ जाना है। जैसे बैक आने के बाद दोस्तों यहाँ से मैं एक आपको ऐप दिखाऊंगा जो कि वाटर इजेक्ट करके आपको एक ऐप डाउनलोड कर लेनी है, जो कि यहाँ से अपने जो भी प्ले स्टोर पे जाओगे तो यहाँ से आपको देखने को मिल जाएगी वाटर इजेक्ट। तो इससे क्या करना है, ओपन कर लेना है। ओपन करने के बाद दोस्तों यहाँ से अपना जो भी अंदर कचरा रहेगा स्पीकर में पानी कचरा वो बाहर आ जाएगा और अपना जो भी आवाज़ जो भी क्लियर आवाज़ आने लगेगा। तो यहाँ से आपको देख सकते हो, यहाँ पर इस वाला ऑप्शन पर आप जैसे ही क्लिक करोगे तो यहाँ से हमारा जो भी देख सकते हो, यहाँ से हमारा जो भी आवाज़ रहेगा वो कुछ इसी तरह से यहाँ से वाइब्रेट करेगा। वाइब्रेट करने के बाद दोस्तों यहाँ से हमारा जो भी आवाज़ रहेगा वो क्लियर होने लगेगा। तो दोस्तों कुछ इधर से ऐसे आपके सामने इधर सेटिंग कर लेना है जिससे अपना जो भी आवाज़ रहेगा वो बहुत ही क्लियर रहेगा। और कुछ इधर से इस वाला ऑप्शन पे आप साइड पे ऑप्शन पे क्लिक करोगे तो यहाँ से हमारा जो भी सेटिंग वाला ऑप्शन पे क्लिक करोगे तो इसके जो भी ऑप्शन रहेंगे कंट्रोल, और यहाँ पर आपको क्या करना है, कुछ इधर से यहाँ पर देख सकते हो यहाँ पर अपना जो भी प्लस पॉइंट है तो यहाँ पर आपको कुछ इधर से हम इसे इधर ऐड आ चुकी है तो आपको पहले क्या करना है, ऐड को वॉच कर लेना है। तो दोस्तों ऐड को वॉच करने के बाद तो दोस्तों देख सकते हो मैंने ऐड को क्लोज कर दिया और इस वाला ऑप्शन पे आप जैसे ही क्लिक करोगे तो ऐसे एक साउंड आपको आवाज़ करेगा। उसके बाद दोस्तों ऐसे आप साउंड का लेफ्ट राइट वगैरह यहाँ पर चेक करना चाहो तो कर सकते हो। तो दोस्तों जैसे ही आप लेफ्ट का करोगे तो लेफ्ट का में क्लियर आवाज़ लगेगा और जैसे ही आप राइट का करोगे तो इसे हम बंद कर देते हैं। तो दोस्तों देख सकते हो ये हमारा जो भी लेफ्ट और राइट का आवाज़ है वो भी यहाँ पर आप चेक कर सकते हो। तो दोस्तों कुछ इस तरह से यहाँ से आप अपना जो भी आवाज़ है वो आसानी तरीके से यहाँ से चेक कर सकते हो, क्योंकि यहाँ पर अपने जो भी इधर ऑप्शन रहेंगे वो यहाँ पर आपके सामने अपना जो भी वाटर वगैरह रहेगा वो बाहर निकल जाएगा। उसके कारण दोस्तों ये ऐसे हमारा जो भी अंदर मोबाइल में कचरा वगैरह रहेगा पानी वगैरह वो यहाँ से इस वाले को आप ऑन करके रखोगे तो ये ऐसे आपको इतना जो भी कचरा वगैरह बाहर निकलेगा, जो कि इस वाला ऑप्शन को ही आपको ऑन रखना है, जिससे ये अपना जो भी कचरा वगैरह सब बाहर निकाल देगा। और दोस्तों वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कमेंट और सब्सक्राइब जरूर करना।